हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। और आज हम आपको टूर कराने आए हैं बटुक भैरव मंदिर का। और ये है बाल स्वरूप काल भैरव जी के। और आपको पता ही होगा कि जो काल भैरव हैं वो महादेव के स्वरूप हैं। तो आप मेरे पीछे गेट देख पा रहे होंगे, ये मुख्य द्वार है और ये मंदिर मौजूद है भेलूपुर गुरुबाग रोड पे। तो आइए चलते हैं। तो ये देख पाएंगे, ये मुख्य द्वार है श्री श्री बटुक भैरव जी प्रवेश द्वार। तो आइए चलते हैं अंदर। और जब आप आगे की तरफ बढ़ेंगे तो कुछ इन्फॉर्मेशन आपको इस बोर्ड पे आपको मिल जाएगी, तो आप पढ़ सकते हैं। ये नीचे देख लीजिए, बटुक भैरव मंदिर में भगवान भैरव के बाल स्वरूप के दर्शन होते हैं। और ये बाल स्वरूप होने के कारण आपका नाम बटुक भैरव है। और इस शीतपीठ में भक्तों का मनोरथ जल्दी पूर्ण होता है। अष्टमी तिथि एवं रविवार को बटुक भैरव मंदिर के दर्शन का महत्व है। और आज शनिवार है, क्योंकि रविवार के दिन बहुत ही भीड़ होती है, तो इनका जो दिन है वो रविवार का दिन है। तो आपको कभी दर्शन करने आना हो तो रविवार के दिन आप आ सकते हैं। और ये मंदिर परिसर में बटुक भैरव जी के 2 मंदिर हैं। और परिसर में प्रवेश करते ही पूर्व दिशा में बरामदे में पश्चात गर्भगृह में बटुक भैरव जी की मूर्ति स्थापित है। और इस मंदिर का शिखर गुंबद आकार का है। और गुंबद के चारों कोने पर छतरियाँ की जगह 4 छोटी मंदिरें जैसी संरचना का निर्माण किया गया है। परिसर के पीछे आदि बटुक भैरव स्थापित हैं। तो ये थी पूरी इन्फॉर्मेशन। ऊपर भी इंग्लिश में लिखा है, तो आप पढ़ लीजिएगा। तो आइए चलते हैं आगे की तरफ। ये रास्ता है जाने का। और ये मंदिर सुबह सुबह ही खुल जाता है, तो इसकी सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगी, तो आप पढ़ लीजिएगा। और ये देखिए, मंदिर की शुरुआत हो गई है। आप यहाँ की दीवारों को भी देख सकते हैं। और देखिए, यहाँ से छोटी सी खिड़की है, तो आप यहाँ से भी दर्शन कर सकते हैं। जब बहुत ज़्यादा भीड़ होता है तो भक्त यहीं से दर्शन करते हैं, तो आप भी दर्शन कर सकते हैं यहाँ से। यहाँ पे आप कुछ इन्फॉर्मेशन देख पाएंगे। यहाँ पे 15 नवंबर को महोत्सव मनाया जाएगा, तो ये पढ़ पाएंगे आप। शायद 8 बजे महाआरती, 10 बजे रात्रि में अखंड कीर्तन, और 16 तारीख को ही मंगला आरती। ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो आप देख लीजिएगा। जिस किसी को भी आना हो तो वो आ सकता है। तो आइए चलते हैं मंदिर के अंदर। ये देख पाएंगे, ये है मंदिर। तो आइए चलते हैं मंदिर के अंदर। और ये है पूरा अंदर का ये खूबसूरत नज़ारा जो आप देख रहे हैं। और आइए अब हम आपको दर्शन भी कराते हैं। तो आप इधर से दर्शन भी कर सकते हैं। और इधर आप देख पाएंगे महादेव भी विराजमान हैं। और इधर से भी आप महादेव के दर्शन कर पाएंगे। आप देख पाएंगे श्री आदि भैरव जी का मंदिर है। तो आइए चलते हैं इस तरफ। और
और यहाँ पे देख पाएंगे पूरा शिव परिवार। ये सिगरा पे जो पेट्रोल पंप है उसी पे आओ, वहीं पर है, ठीक है। और यहाँ पे दक्षिणेश्वर पंचमुखी महाराज जी भी विराजमान हैं। एक महादेव जी का एक और मंदिर है, ये आप देख पाएंगे। खड़ेश्वर महादेव जी का मंदिर है, ये आप भी दर्शन कर सकते हैं। तो आज की मेरी वीडियो सिर्फ यहीं तक। आई होप आपने मेरी वीडियो देखी होगी और इन्जॉय भी किया होगा। और आगे मैं क्या कहूँ, वीडियो अंदर बनाने तो गए थे, लेकिन इन लोगों का ये है कि इनको हर एक चीज़ में पैसा चाहिए। ये लोग बोले कि नहीं, रिकॉर्डिंग करना अलाउ नहीं है। बाकी लोग आते हैं तो उनको अलाउ हो जाता है, और हम जब जाते हैं तो अलाउ नहीं होता है। अलाउ क्यों नहीं होता है? क्योंकि उन्हें पैसा चाहिए। अब मेरे पास इतना तो पैसा है नहीं कि सबको हम पैसा फेंकते रहे रिकॉर्डिंग करने के लिए। और सच बताएं तो यहाँ पे हर एक मंदिरों में ऐसा खेल खेला जा रहा है पैसे का। ठीक है, पैसा फेंकिए, वीडियो रिकॉर्डिंग करिए। अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करने का कोई हक नहीं है। तो अंदर भी मेरे साथ कुछ ऐसा ही हुआ। वीडियो शूट करने गए थे तो उनका डिमांड था, ये मुँह खोल के तो नहीं बोले कि इन्हें पैसा चाहिए, लेकिन जिस तरह से इन्होंने बिहेव किया तो ये पता चल गया कि इनको पैसा चाहिए। अब मेरे पास तो पैसा है नहीं कि इनको पैसा दें, और जितना भी रिकॉर्डिंग हुआ मैंने आपको दिखाया है। और फैसला अब आप लोग करिए कि क्या किया जाए, क्योंकि ये सब चीज़ें तो बहुत ही गलत हो रही हैं, चाहे बनारस में हो या इसके बाहर हो, बनारस के बाहर। हमें लगता है हर जगह पैसे से ही चलती है दुनिया, और पैसे के बिना सब कुछ बेकार है। ठीक है, और मैं मंदिर का ही वीडियो तो बना रही हूँ, कोई ऐसा वैसा तो कोई वीडियो बना नहीं रही हूँ। और मंदिर का इंसान जो वीडियो बना रहा है तो उसे दुनिया भर के लोग देखेंगे, आएंगे, चाहे बनारस के लोग देखें या बाहर के लोग देखें, वो देखेंगे और यहाँ पे दर्शन करने के लिए आएंगे। ऐसा तो नहीं है कि इससे इस सब वीडियो बनाने से मेरे भर भर के व्यूज़ आएंगे। आखिर मैं आप ही लोग के लिए तो बनाती हूँ, लेकिन ये सब बातें उनके समझ में नहीं आता है। तो क्या भी किया जा सकता है। और अब ऐसा ही रहा तो मैं अब मंदिरों का वीडियो मैं नहीं बना पाऊँगी। तो आज की मेरी वीडियो सिर्फ यहीं तक। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। गुड बाय।